सो हे गाइस, आई एम राजा बोबेन, आई एम फ्रॉम पटना। तो स्वागत है आप लोगों का। सर सर बहुत बड़ा फायदा राजा बाबू जी। सर एक फोटो लीजिए ना सर। राजा ठीक है। मौसम तो ऐसा लग रहा है दिल गार्डन गार्डन हो रहा है। बहुत मजा आ रहा है यहाँ पे। क्या लबे सीरी सा लग रहा है, दिल गार्डन गार्डन। इसमें आपको बहुत मजा आने वाला है।